दोस्तों आज की क्लास में हम डी फार्मा फर्स्ट ईयर को जो सब्जेक्ट सोशल फार्मेसी है उसके चैप्टर 4 को कंप्लीट करेंगे। अगर आपने अभी तक पार्ट फर्स्ट और सेकंड को नहीं वॉच किया है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर पार्ट फर्स्ट और सेकंड को वॉच कर लीजिए। नेक्स्ट डिसीज क्या है? H1N1, जिसको हम स्वाइन फ्लू भी कहते हैं। जो स्वाइन फ्लू है वो मोस्टली PIG में होता है, मतलब सुअर में होता है। क्या है पहला पॉइंट? स्वाइन फ्लू एक वायरल इंफेक्शन है जो सुअर को इन्फेक्टेड करता है। रेयर केस में ह्यूमन को इन्फेक्टेड करता है, ह्यूमन को कम से कम इन्फेक्टेड करता है। स्वाइन फ्लू मोस्टली सुअर में देखने को मिलता है। कॉजेटिव एजेंट, इसका कॉजेटिव एजेंट इन्फ्लुएंजा ए वायरस होता है। एपिडेमियोलॉजी, एपिडेमियोलॉजी को हिंदी में महामारी कहते हैं। सोर्सेस ऑफ इन्फेक्शन, इन्फेक्शन के फैलने के सोर्स क्या है? यह नोज की लेयर पर जो लाइनिंग होती वहां पर जाकर इन्फेक्शन करता है। जो थ्रोट एंड लंग्स की लाइनिंग होती है वहां पर जाकर इन्फेक्शन कॉज कर देता है। इंक्यूबेशन पीरियड 1 से 4 दिन, इन्फेक्टेड पीरियड 5 से 7 डेज। स्वाइन फ्लू किसी भी एज ग्रुप के लोगों को हो सकता है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, H1N1 वायरस PIG में फैलता है, जो सुअर होते हैं उनमें। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, फीवर, बॉडी पेन, हेडेक, वॉमिटिंग, डायरिया, ये होती है क्लिनिकल प्रेजेंटेशन। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट का क्या रोल होता है? खांसते टाइम मास्क का यूज करना चाहिए, अपने हैंड को बार बार धोना चाहिए, जो पेशेंट है उसको आइसोलेशन करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, इन्फेक्टेड पर्सन के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए, चाहे पर्सन हो या फिर सुअर। नेक्स्ट डिसीज सार्स, सार्स के फुल फॉर्म सर्व एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, बहुत इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है, इसको याद रखिएगा। सार्स एक खतरनाक बीमारी है जो हमारी सांस लेने की क्षमता को समाप्त करती है। सार्स ह्यूमन में रेस्पिरेटरी डिसीज है जो सार्स कोरोना वायरस के कारण होती है। कॉजेटिव एजेंट क्या है इसका? कोरोना वायरस। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, इन्फेक्शन के सोर्सेस क्या है? यह डिसीज रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट से फैलती है, छींकने और खांसने से भी यह डिसीज फैलती है। इंक्यूबेशन पीरियड 2 से 7 दिन। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, सरफेस कांटेक्ट से, पर्सन टू पर्सन कांटेक्ट से। थर्ड पॉइंट, एक पर्सन के ड्रॉपलेट से दूसरे पर्सन में डिसीज फैलती है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, इसके सिम्टम्स क्या क्या दिखते हैं? जैसे फीवर आना, ठंड लगना, हेडेक मतलब सर दर्द होना, डायरिया, कफिंग, नोजिया और वॉमिटिंग। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट का इसमें क्या रोल है? पेशेंट को हॉस्पिटल में अलग वार्ड में एडमिट करना। सेकंड, पेशेंट को आइसोलेट करना। थर्ड, पेशेंट की रिपोर्ट टाइम टू टाइम पर मिलती रहे। फोर्थ, मास्क का यूज करना। फिफ्थ, हैंड को वॉश करते रहना चाहिए। ये होते हैं फार्मासिस्ट के रोल। मर्स, मर्स की फुल फॉर्म मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, फुल फॉर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 1 नंबर में जरूर पूछी जाती है, आप फुल फॉर्म को याद रखिएगा। यह डिसीज भी रेस्पिरेटरी सिस्टम पर इफेक्ट डालती है और इससे डेथ भी हो सकती है। कॉजेटिव एजेंट, यह डिसीज मर्स CoV के द्वारा होती है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, इन्फेक्शन के सोर्सेस क्या है? मर्स एनिमल में पाया जाता है और एनिमल से ह्यूमन में फैलता है। मर्स वायरल इन्फेक्शन है। जो मर्स डिसीज है एनिमल में पाया जाता है और एनिमल से ही ह्यूमन में ट्रांसफर होता है। मर्स जो है वो वायरल इन्फेक्शन है। एज, हाई रिस्क होते हैं, जो 50 से 59 ईयर वाले लोगों को ज्यादा इफेक्टेड करती है। इफेक्टेड तो सभी को करती है लेकिन जो 50 से 59 ईयर के लोग होते हैं उनको ज्यादा इफेक्टेड करती है। इंक्यूबेशन पीरियड 2 से 14 दिन। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, मर्स वायरल एक इंफेक्टेड पर्सन से दूसरे इंफेक्टेड पर्सन में फैलता है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, इसके सिम्टम्स क्या है? फीवर आना, कफिंग, ठंड लगना, सोरे थ्रोट मतलब गले में खरांश, रनिंग नोज नाक बहना, ब्लड इन कफिंग खांसी में खून आना, नोजिया, वॉमिटिंग, डायरिया। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट के क्या क्या रोल है?
प्रॉपर हाइजीन रखना, सेकंड सैनिटाइजर का यूज करना, मास्क का यूज करना, नेक्स्ट पेशेंट को आइसोलेट करना, नेक्स्ट सोप का यूज करना। नेक्स्ट डिसीज कोविड-19। आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है कोविड-19 क्या होता है। आप इसको अपने आप से भी लिख सकते हैं, लेकिन इसका कॉजेटिव एजेंट याद रखिए। कोई भी डिसीज है, आपको सभी डिसीज का पॉजिटिव एजेंट याद रखना है, और तो सारी चीजें आप बना बना कर भी लिख सकते हैं। कोरोना वायरस डिसीज 2019 में आया था, SARS-CoV-2 कोरोना वायरस, जिसे पहले 2019 nCoV कहते हैं। पॉजिटिव एजेंट कोरोना वायरस 2 SARS-CoV-2 है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, इसके फैलने के सोर्स क्या है? पर्सन टू पर्सन कॉन्टेक्ट से फैलता है। इंक्यूबेशन पीरियड 14 डेज, एज 40 से 50 ईयर। बूढ़े लोगों को और जो पहले से किसी बीमारी से ग्रसित हैं, उनको ये कोरोना वायरस ज्यादा होता है। सेक्स बोथ ऑफ इक्वल, फीमेल और मेल दोनों को हो सकता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन पहले से इन्फेक्टेड पर्सन के खांसने से हो सकता है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, इसके सिम्टम्स क्या है? जैसे फीवर आना, हेडेक मतलब सर दर्द होना, कफ, डायरिया, चेस्ट पेन मतलब छाती में दर्द होना। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट का क्या रोल है? लोगों को कम से कम 6 फीट की दूरी बनाकर रखनी चाहिए, मास्क लगाना चाहिए, नेक्स्ट हैंड वॉश करना चाहिए, हैंड सैनिटाइजर का यूज करना चाहिए। वुफिंग कफ, जिसको हम काली खांसी कहते हैं, वुफिंग कफ एक हाईली इन्फेक्शन बैक्टीरिया डिसीज है। इस प्रकार की खांसी में सांस लेने पर एक अलग टाइप की आवाज सी होती है, इसलिए इसको वुफिंग कफ कहा जाता है। पॉजिटिव एजेंट क्या है इसका? इसका पॉजिटिव एजेंट वॉरिडेटेला पर्टुसिस है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, इन्फेक्शन इन नोज एंड थ्रोट सिक्रेशन। इसका जो इन्फेक्शन है वो नोज और थ्रोट मतलब नाक और गले के माध्यम से ये इन्फेक्शन फैलता है। एज एंड सेक्स, यह सबसे ज्यादा बच्चों में होता है और मेल एंड फीमेल दोनों को इफेक्टेड करती है। इंक्यूबेशन पीरियड 7 से 14 डेज। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, यह इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आने से ज्यादा फैलती है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, सिम्टम्स क्या दिखते हैं इसके? माइल्ड फीवर मतलब हल्का बुखार, इरिटेटिंग कफ, ब्रीथ लेने में प्रॉब्लम होना मतलब सांस लेने में प्रॉब्लम होना। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, प्रॉपर हाइजीन रखना, सैनिटाइजर का यूज करना, मास्क का यूज करना, पेशेंट को आइसोलेट करना, सोप का यूज करना, ये सारे रोल फार्मासिस्ट के हैं। एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, जो इन्फेक्शन हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होते हैं उन्हें एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कहा जाता है। पॉजिटिव एजेंट, इसका पॉजिटिव एजेंट एडिनो वायरस है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, ग्रीन और येलो डिस्चार्ज फ्रॉम नोज इन कॉमन, जो हमारी नाक है उससे ग्रीन, हरा और येलो कलर का मतलब पीले कलर का डिस्चार्ज होना कॉमन है। सेक्स, यह सबसे ज्यादा फीमेल को इफेक्टेड करती है। इंक्यूबेशन पीरियड 2 से 14 डेज। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, यह इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आने से ज्यादा फैलती है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, कफिंग, रनिंग नोज मतलब नाक का बहना, फीवर, कोल्ड। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट की क्या रोल है? जिस फैमिली में छोटे बच्चे हैं उन्हें निमोनिया के प्रति अवेयर करना फार्मासिस्ट का ही वर्क होता है। मास्क का यूज करना, स्मोकिंग करने से मना करना। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में सबसे ज्यादा बच्चे इन्फेक्टेड होते हैं, उनकी रोकथाम के लिए पेशेंट को अवेयर करना। नेक्स्ट डिसीज ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस क्रॉनिक इन्फेक्शन डिसीज होती है जो प्राइमरी रूप से लंग्स के ब्रंचाइमा को इफेक्टेड करता है। सेकंड पॉइंट, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से होती है। एग्जाम्पल, इससे क्या क्या और हो सकता है? अगर ट्यूबरक्लोसिस हो जाता है तो क्या क्या इफेक्टेड हो सकते हैं? किडनी, बोन, लिम्फ नोड। टाइप ऑफ टीबी, प्राइमरी टीबी, सेकेंडरी टीबी। प्राइमरी टीबी क्या होता है? जिसको पहली बार ट्यूबरक्लोसिस होती है उसको प्राइमरी टीबी कहा जाता है। सेकेंडरी टीबी, जब दोबारा से किसी पर्सन को ट्यूबरक्लोसिस हो जाता है तो इसको सेकेंडरी ट्यूबरक्लोसिस कहा जाता है।
एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, इसके फैलने के सोर्स क्या है? इन्फेक्टेड मिल्क के पीने से यह फैलता है, मतलब इन्फेक्टेड मिल्क होता है उसको पीने से ट्यूबरक्लोसिस हो जाता है। एज एंड सेक्स, किसी भी एज के लोगों को ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है, ज्यादातर मेल में होता है। इन्फेक्टेड पीरियड 7 मंथ टू फ्यू ईयर, 7 मंथ से लेके कुछ ईयर तक ये रहता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, इन्फेक्टेड पर्सन के ड्रॉपलेट से। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, लंबे समय से खांसी आना, वेट लॉस होना, शाम के टाइम में फीवर आना। अगर ये सिम्टम्स दिख रहे हैं तो हो सकता है ट्यूबरक्लोसिस के लक्षण। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, सभी ट्यूबरक्लोसिस वाले पेशेंट को वैक्सीनेशन देना, टीवी के बारे में अवेयर करना, जगह जगह पर केस फाइंड करना, टीवी के प्रोग्राम को स्टार्ट करना। नेक्स्ट पॉइंट, लोगों को समय समय पर जांच की सलाह देना। ये सारे वर्क फार्मासिस्ट के होते हैं। एबोला, एबोला क्या होता है? यह बहुत ही खतरनाक वायरल इन्फेक्शन होता है। इसके कॉमन सिम्टम्स फीवर, डायरिया होते हैं। यह हमारी बॉडी में बहुत से ऑर्गन्स को डैमेज कर देता है। पॉजिटिव एजेंट, इसका पॉजिटिव एजेंट एबोला वायरस है। कोई भी डिसीज है आपको पॉजिटिव एजेंट तो याद रखना ही है, और सारी चीजें तो बना कर भी लिख सकते हो। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, मोस्टली सभी के सेम होते हैं। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, मोस्टली सभी के सेम होते हैं। तो आपको क्या करना है? पॉजिटिव एजेंट ध्यान से पढ़ना है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, इन्फेक्टेड एनिमल से यह वायरस ह्यूमन में फैलता है। इफेक्टिव पीरियड 21 से 42 डेज। एज एंड सेक्स, 5 से 14 ईयर के बच्चों में यह ज्यादा फैलता है, मेल एंड फीमेल दोनों में इक्वल फैलता है। इंक्यूबेशन पीरियड 2 से 21 डेज। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, इसका वायरस डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से फैलता है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, किडनी प्रॉब्लम, लीवर प्रॉब्लम, डायरिया, वॉमिटिंग, फीवर। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, एबोला के साइन एंड सिम्टम्स के बारे में लोगों को बताना, वैक्सीनेशन के बारे में बताना, मेडिसिन के बारे में एजुकेट करना। नेक्स्ट डिसीज, मेनिंगोकोकल मेनिंजाइटिस, जिसको दिमागी बुखार कहा जाता है। यह ब्रेन मेम्ब्रेन पर इफेक्ट डालता है और ब्रेन डैमेज भी कर सकता है। इस कंडीशन में ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड की आसपास की मेम्ब्रेन में इंफ्लेमेशन हो जाता है। पॉजिटिव एजेंट, इसका पॉजिटिव एजेंट निसेरिया मेनिंजाइटिस। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, इसका इन्फेक्शन नोज के द्वारा फैलता है। एज एंड सेक्स, यह मेल एंड फीमेल दोनों में इक्वल फैलता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, यह डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से फैलता है और स्मोकिंग से भी इसका इन्फेक्शन फैलता है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, हाई फीवर, नोजिया, वॉमिटिंग, मेंटल चेंज, कंफ्यूजन, जॉइंट पेन, नेक स्टीफनेस, मतलब गर्दन में जकड़न। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, वैक्सीन लगवाने की सलाह देना, मेडिसिन के बारे में सलाह देना, डिसीज के प्रति लोगों को अवेयर करना, निगेटिव सोचने से मना करना। डिप्थीरिया, डिप्थीरिया डिसीज अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इंफेक्शन है। यह चाइल्ड की कॉमन डिसीज है। पॉजिटिव एजेंट, इसका पॉजिटिव एजेंट कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थीरियाई है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, बैक्टीरिया जब रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से पहुंच जाता है। एज 1 से 5 ईयर। सेक्स, मेल एंड फीमेल बोथ इक्वल, मेल और फीमेल दोनों को इक्वल होता है। इंक्यूबेशन पीरियड 2 से 5 दिन। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, पर्सन टू पर्सन कॉन्टैक्ट से फैलता है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, फीवर, हेडेक, वीकनेस मतलब कमजोरी, ब्रीथिंग सांस लेने में प्रॉब्लम होना। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, पेशेंट को घर में और हॉस्पिटल में अलग रखना चाहिए। सेकेंड, इन्फेक्टेड चाइल्ड को कम से कम 15 दिन तक स्कूल नहीं जाने देना चाहिए। थर्ड पॉइंट, डिप्थीरिया को ट्रीट करने के लिए डीपीटी टीके को दिया जाना चाहिए। डीपीटी की फुल फॉर्म क्या है? डिप्थीरिया पर्टूसिस टिटनिस। दोस्तों वीडियो लंबी हो जाएगी, जो इसका नेक्स्ट पार्ट है वो नेक्स्ट वीडियो में आएगा। थैंक यू। वीडियो कैसी लगी है? वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को वॉच करने के लिए धन्यवाद दोस्तों।